हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एफसिनटेक। आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा TP-Link T3U वाईफाई अडेप्टर, जिसमें मूव मीमो फीचर है, एडवांस फीचर है और 3.0 पे ये चलता है। जो हाई स्पीड होता है उस पर चलता है। आज इसका अनबॉक्सिंग करूंगा। देखिए TP-Link T3U, ठीक है, मिनी साइज। इसका मॉडल नंबर है AC1300 मिनी वायरलेस अडेप्टर। ये 5 गीगाहर्ट्ज़ पे 867 Mbps की स्पीड प्रोवाइड करता है। तो साफ है। और इसमें मूव मीमो फीचर है। USB 3.0 USB पे चलता है, जो 10 टाइम फास्टर देन USB 2.0 से होता है। 10 टाइम फास्टर होता है। मिनी साइज, बिग परफॉर्मेंस, 3 इयर्स वारंटी है। ये इसका टोल फ्री, इस कंपनी का टोल फ्री नंबर है। वर्ल्ड्स नंबर 1 ब्रांड TP-Link वाईफाई USB अडेप्टर। ये देखिए AC3 डुअल बैंड वाईफाई 2 गीगाहर्ट्ज़ एंड 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों इस पर सपोर्ट करता है। यहाँ पे मेंशन है 4 Mbps 4 गीगाहर्ट्ज़ पे प्रोवाइड करेगा स्पीड। 867 Mbps 5 गीगाहर्ट्ज़ पे प्रोवाइड करता है। जो इसकी साइज है, जो इसकी लेंथ साइज है 14.5 mm का इसका लेंथ साइज है। इसका मूव मीमो फीचर कैसे काम करता है वो यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये मेंशन है मूव मीमो का एक्सप्लेन। जैसे अगर 1 से लेके 10 तक कोई भी वाईफाई इस पर कनेक्टेड है तो उसका जो स्ट्रेंथ होता है और स्पीड होता है, उसमें आपको कोई ड्रॉप डाउन नहीं दिखेगा और बहुत ही बेहतरीन स्पीड से ये चलता है। इसका प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इसका सीरियल नंबर है। ये इसका सीरियल नंबर है। ये मॉडल नंबर है आर्चर T3U US वर्जन 1.0। ये यहाँ पे इसका प्राइस लिखा हुआ 24,999 2499, जो हमको कुछ कम प्राइस पे पड़ा है ऑनलाइन पे। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप लोग ख़रीद सकते हैं। ये इसका बारकोड है। चलिए अब इसका अनबॉक्सिंग करते हैं अच्छे से। यहाँ से ये देखिए इसका इंस्टॉलेशन गाइड है। यूज़र इंस्टॉलेशन गाइड होता है। ये इसका इंस्टॉलेशन गाइड है। TP-Link क्विक इंस्टॉलेशन। एप्पल फॉर मैक विंडोज़ सब पे ये सपोर्ट करता है। एप्पल और कनेक्ट टू कंप्यूटर डायरेक्टली, ये सब मेंशन है। देखिए विया द USB एक्सटेंशन केबल, इस एक्सटेंशन केबल से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। 2 नंबर इंस्टॉल ड्राइवर यूटिलिटी और ज्वाइन वायरलेस नेटवर्क। अगर आप इसको यहाँ से देख के इंस्टॉल कर सकते हैं इसका ड्राइवर वगैरह। ये इसका ड्राइवर CD है। अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये इंस्टॉल कर दीजिए, नहीं तो आप डायरेक्ट विदाउट ड्राइवर भी इसको प्लग करके यूज कर सकते हैं, अगर इसको आप यूज नहीं करना चाहें। देखिए 3.0 USB है। ये ब्लू कलर। जब इसको इंसर्ट करेंगे आप कंप्यूटर वगैरह में तो यहाँ पे ग्रीन लाइट मेंशन होगा, ब्लिंक करेगा। ये इसकी CD है। ठीक है, थैंक यू।